नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रांत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि मैं जो हूं एक आपका टाइपिंग से रिलेटेड डॉट सेशन चला रहा हूं, जिसमें कि आप सभी के जितने भी सारे क्यूरीज हैं वो मैं आपका सॉल्व करने की कोशिश करता हूं। और मैं आपको एक बात पहले से ही बोल रखा हूं कि आपके जितने भी सारे डॉट्स हैं आप वीडियो किसी भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप पोस्ट कीजिए, और मैं जो हूँ बाद में उन सभी कमेंट्स को ले करके उसके ऊपर एक वीडियो बनाता चलूँगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक शुभम वाजपेयी जी ने पूछ रखा है, सर इफ़ गेट सिलेक्टेड। सबसे पहली बात तो कि मैं सर नहीं हूँ, बड़ा भाई मान सकते हो बट सर नहीं। तो बिग ब्रो या दोस्त अपना मान सकते हो। बता देता हूँ कि 1997 डेट ऑफ बर्थ है, तो इसके अनुसार आप एज्यूम कर लो, ठीक है ना। चलो कोई बात नहीं। सर इफ़ गेट सिलेक्टेड फॉर टू पोस्ट LDC एंड DEO देन वेदर आई हैव टू गिव टू सेपरेट टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पर मैं आपको एक बात बता देता हूँ, नेक्स्ट पेज पे चल के, ठीक है। तो आप तीन लिस्ट की तरह आप सिलेक्ट होते हो। एक आपका होता है LDC PSA, ठीक है। इनका एक स्पेशल टाइपिंग टेस्ट होता है जिसका कि 35 वर्ड्स पर मिनट आप सभी का स्पीड चाहिए होता है। दूसरी हम बात कर लेते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर इन कैग, DEO इन कैग, ठीक है। इसके लिए भी अलग से टाइपिंग टेस्ट होगा और इसकी स्पीड अप्रोक्स 50 वर्ड्स पर मिनट मांगी जाती है। अब थर्ड नंबर पे हम बात कर लेते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के बाद आपका हो जाता है DEO इन अदर देन कैग, अदर देन कैग, ठीक है। तो इसकी स्पीड आपकी अप्रोक्स होती है 27 वर्ड्स पर मिनट। और इन तीनों के लिए जो है आप सभी को अलग अलग टाइपिंग टेस्ट देने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपका भी ये डॉट जो है सॉल्व हो गया होगा। एंड यहाँ पे हम लोग सबसे पहले इरेज कर लेते हैं, और आशा करता हूँ कि वीडियो आप सभी को बहुत ही पसंद पड़ा होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही साथ उसके बगल में एक बेल आइकन हो उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपके जितने भी सारे डॉट्स हैं वो मैं सॉल्व कर सकूँ।